Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मैथ्स बाय राकेश। मैं अपने यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मेरे चैनल से जुड़े रहने के लिए मैं आपका तहे दिल से धन्यवाद अदा करता हूं। ओके, चलिए हम क्या कर रहे थे, तो हम परसेंटेज कर रहे थे। परसेंटेज में हमने बड़ा ही बेहतरीन ढंग सीखे थे कि किस ढंग से हम क्वेश्चंस को बड़े ही आसानी तरीके से हम क्वेश्चंस को डील कर पाएँ। ओके, तो जो आज का जो पहला क्वेश्चन है, जिस तरह हमने लास्ट पार्ट में की थी, जिस तरह के क्वेश्चन, वो क्वेश्चन जो क्वेश्चन है आपके लिए वो आपके स्क्रीन पे है। आपका पूरा ध्यान आपके स्क्रीन पे होना चाहिए। ओके, चलिए आप क्वेश्चन को पढ़ो, मैं क्वेश्चन को सॉल्व करता हूँ। ओके, समझो। चलो, उम्मीद करता हूँ कि आप ये क्वेश्चन समझ गए होंगे। ओके, क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है? क्वेश्चन आपसे ये कह रहा है कि अगर किसी संख्या का 16.2/3% 16.2/3% अगर किसी संख्या का 16.2/3% इसी संख्या में जोड़ दिया जाए, क्या कर दिया जाए? जोड़ दिया जाए, तो कितना प्राप्त होता है 4978। समझ रहे हो अब मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? समझो, अगर किसी संख्या का 16.2/3% इसी संख्या में जोड़ दिया जाए तो कितना प्राप्त होता है? 4978, 4978 प्राप्त होता है, 4978 प्राप्त होता है। तो एग्जामिनर ने आपसे क्या पूछा? वो वास्तविक संख्या पूछा। चलिए, आपका पूरा ध्यान स्क्रीन पर होनी चाहिए। चलो, तो जो पहला तरीका था, जो अक्स वाली, वो वाले को हम फॉलो नहीं करेंगे। जो मैं बता रहा हूँ आप उसे फॉलो करो। ओके, चलो, आपके दिमाग में आना चाहिए 16.2/3%। ये क्या है? तो पहले आप इसे तोड़ लो। आप कहोगे सर 16.2/3 अर्थात मतलब दिस वन इज नथिंग बट 50/3%। ओके, एंड 50/3% इज नथिंग बट 1/6। ओके, आई थिंक मार्कर काम नहीं कर रहा है। ओके, देखो अब यहाँ पे 16.2/3% इज नथिंग बट 1/6। तो आप एक बात को समझो, ये कितना है? मैं जस्ट लिख देता हूँ 1/6। तो इस 6 क्या है आपके लिए? तो आपको सर ये वास्तविक संख्या है। आपकी वास्तविक संख्या क्या है? तो 6। मेरी हैंडराइटिंग उतनी अच्छी नहीं है, प्लीज़ आप समझना बातों को। ओके, मैं कितना जोड़ दिया जाए? तो 16.2/3% को जोड़ दिया जाए। ओके, तो वैल्यू क्या प्राप्त हो रही है? 4978। इसका मतलब आपकी वास्तविक संख्या कितनी थी? 6, उसमें आपने 1 जोड़ दिया। ओके, तो इस यूनिट की वैल्यू आपको कितनी दे रखी है उसने? 4978। समझ रहे हो मेरी बातों को? एक मिनट, देखो आप कहीं पे हमने कुछ गलती किया क्या क्वेश्चन देखने में? 16×48 1/6 497। एक काम करो, यहाँ पे आप क्वेश्चन सुधार लेना। ओके, चलो कोई बात नहीं, इसी में बनाते हैं। ठीक है, तो आप यहाँ पे देखो 7 यूनिट की वैल्यू क्या है? तो आप कहोगे सर 4978। तो 1 यूनिट की वैल्यू क्या है? तो आप कहोगे सर 37 49, 1 7 1 7। वन अपन 7। समझ रहे हो अब मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? कि 7 यूनिट की वैल्यू 4978 है, तो 1 यूनिट की वैल्यू क्या हुई? तो 7 × 7 49, 7 एकम 7, 7 एकम 7, 1/7। समझ रहे हो अब मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? 1 यूनिट की वैल्यू इतना है। तो एग्जामिनर ने आपसे क्या पूछा है? एग्जामिनर ने आपसे पूछा है तो वास्तविक संख्या क्या थी? तो आपकी वास्तविक संख्या कितनी है? तो 6। तो 6 यूनिट की वैल्यू क्या हुई? तो आपको सर 1 यूनिट की वैल्यू जो है वो एग्जामिनर ने हमने फाइंड किया है 717 1/7। ओके, तो 6 यूनिट की वैल्यू क्या हुई? तो आप कहोगे सर 7 107 1/7 × 6। तो यही वो बेहतरीन तरीका है जिससे हम चीज़ों को फाइंड कर रहे होते हैं। आप इसे मल्टीपल कर लेना। एक्चुअली अभी जस्ट 15-20 सेकंड पहले मैं जो कंफ्यूज हुआ था क्वेश्चन देख के, वो एक्चुअल में कंफ्यूज नहीं था। मैं आपके लिए बड़ा ही अच्छा वैल्यू यहाँ लाना चाहता था, तो जो आसानी से इससे कट जाती है। आप समझ रहे हो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? लेकिन यहाँ पे ये कट नहीं रही है। कोई बात नहीं, आप फ्रैक्शन वाली चीज़ें भी सीखो। ओके, तो जो दूसरा क्वेश्चन है वो आपके स्क्रीन पे है। ओके, देखो, आपको पूरा का पूरा ध्यान आपके स्क्रीन पे होनी चाहिए।
चलो मैंने आपको इस क्वेश्चन के लिए 10 सेकंड का समय दिया है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप 10 सेकंड से ज़्यादा नहीं लेंगे इस क्वेश्चन के लिए। ओके, कल तक आपको ये क्वेश्चन बहुत ही मतलब लेंदी लग रहा होगा कि सर अक्स करके हम निकालते चले आते थे। ओके, अक्स की वैल्यू फाइंड करते थे। तो भैया अक्स की वैल्यू आपको फाइंड नहीं करनी है। मैंने परसेंटेज में जो उतार चढ़ाव आपको सिखाई है कि 7 का 1 कितना है, तो 14.2/7 है। ये आपके जहन में होनी चाहिए। ओके, चलो जो क्वेश्चन था वो आपकी स्क्रीन में, होप आपने क्वेश्चन क्लियर से समझ लिया होगा। तो क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन आपसे ये कह रहा है कि अगर किसी संख्या में, आप ये सोच रहे हो ना कि सर अभी तक हमने जो क्वेश्चन किया उसमें आपने जोड़ने की विधि बताई थी, यहाँ घटाने की बात है। चलो कोई बात नहीं, क्वेश्चन पढ़ो। अगर किसी संख्या में 6.2/3%, अगर किसी संख्या की 6.2/3% इसी संख्या में घटा दिया जाए तो कितना प्राप्त होता है? तो 5698 प्राप्त होती है। तो वास्तविक संख्या आपसे उन्होंने पूछा। आपका पूरा का पूरा ध्यान आपकी स्क्रीन पे होनी चाहिए। देखो यहाँ पे 6.2/3%, समझ रहे हो मेरी बातों को? 6.2/3%। दिस वन इज नथिंग बट क्या? तो आपको हो गए 6 या 18 दूना 20/3। देखो आप चीज़ों को समझना, मैं बार बार आपको इसलिए कह रहा हूँ कि ये चीज़ देखो ना आप, तो आपके दिमाग में होना चाहिए कि सर यहाँ पे 1/15 लिखा है। समझ रहे हो? मतलब इस 15 का जो ये एक आया, दिस वन इज नथिंग बट 6/2/3%। अब कैसे? ये अब देखो 6 या 18 दूना 20/3%। परसेंट को कैंसिल करना है, 100 से डिवाइड माननी है। समझ रहे हो? तो 20 गुणे 5, तो 1/15। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि ये 15 का जो रिजल्ट आया, दिस वन इज नथिंग बट 6/2/3%। तो अपने समझाई में है, आप पे क्या समझाना चाह रहा हूँ। ओके, लेकिन ये क्या था? ऐड हुआ था ना। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन में आपसे क्या कहा गया है कि अगर किसी संख्या का 6.2/3% उसी संख्या में घटा दिया जाए, तो वो संख्या हमने क्या मान लिया? 15 में इसको घटानी है आपको, तो -1। और इस इतनी यूनिट की वैल्यू आपको उन्होंने क्या दे रखी है? तो आपको होगे सर कितना दे रखा है उन्होंने? तो एक बार क्वेश्चन देख लो फिर से, 5698। ये यूनिट में जान के लिख रहा हूँ ताकि आप क्लियर रहो कि हमें इसी में वैल्यू फाइंड करनी है। ओके, तो 15 में 1 गया तो 14, तो 14 यूनिट की वैल्यू कितनी है? तो आपको होगे सर 5698। तो 1 यूनिट की वैल्यू क्या हुई? तो आपको होगे सर 14 चौके 56, 0 14 7 98। ओके, तो आपसे इन्होंने क्या वास्तविक संख्या पूछी है? ओके, गुणे 15। तो यही वो बेहतरीन ढंग है जिससे हम क्वेश्चंस को डील कर रहे होते हैं। ओके, चलिए एक और क्वेश्चन है, बड़ा ही मज़ेदार क्वेश्चन है। ओके, सेम क्वेश्चन है, आपके स्क्रीन पे है। आप क्वेश्चन को देखो, आपका पूरा का पूरा ध्यान आपकी स्क्रीन पे होनी चाहिए। आप क्वेश्चन को समझो। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप उस क्वेश्चन के लिए हार्डली 10 से 11 सेकंड लेंगे, उससे ज़्यादा नहीं लेंगे। आपका पूरा ध्यान आपके क्वेश्चन पे होना चाहिए। होप आप समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। क्वेश्चन ये कह रहा है कि अगर किसी संख्या का 11.1/9% उसी संख्या में जोड़ दिया जाए, अगर किसी संख्या का 11.1/9% जोड़ दिया जाए तो आपको कितना प्राप्त होता है? तो आप कहेंगे सर क्वेश्चन ने हमें 1100 दिया है। चलो, तो जो दूसरा क्वेश्चन है वो आप देखो क्या है। वो यार क्वेश्चन आपको कह रहा है कि अगर किसी संख्या का 11.1/9% उसी संख्या में जोड़ दिया जाए, तो 11, इसे आप क्या लिखोगे? तो सर आपको सही आपने तो बताया था 1/9, मतलब 9 का जो ये 1 है ये कितना है? तो 11/1/9%। ओके, जोड़ दिया जाए, क्या करना? जोड़ दिया जाए। तो 9 में 1 जोड़ दिया हमने, 9 + 1। और इस यूनिट की वैल्यू हमें कितनी दे रखी है उसने? तो उन्होंने हमें दे रखा है 1100। तो 10 यूनिट की वैल्यू क्या हो गई? तो आपका हो गया 110। सॉरी नहीं, ये 1100 तो ठीक है ना? तो 1 यूनिट की वैल्यू क्या हुई? कभी कभी थोड़े ज़्यादा ही बोल जाता हूँ मैं। ओके, 1 यूनिट की वैल्यू कितनी है? 110। तो आपसे इन्होंने क्या पूछा है? वास्तविक संख्या। तो वास्तविक संख्या कितना है? 9। तो गुणे 9, मतलब 990। वो ये आपकी क्या है? तो वास्तविक संख्या कितना है? तो 990। होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हो रही होंगी। ओके,
तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट में, वहाँ पे हम देखेंगे कि किस ढंग से हम क्वेश्चंस को सोल्व करेंगे, कौन सा बेहतरीन क्वेश्चन आपके लिए होगा। तो जो नेक्स्ट पार्ट के लिए जो क्वेश्चन है वो आपके स्क्रीन में है। ओके, एक बात और मैं आपसे कहना चाह रहा हूँ कि जितना हो सकता है लाइक, शेयर एंड कमेंट करना। ओके, कमेंट करके आप मुझे ये बताना कि आपको ये मेथड कैसा लगा। ओके, और आप किस ढंग से, और अगर आप कुछ तरीके जानना चाहते हो या कोई आपके लिए क्वेश्चन है तो आप उसे प्लीज़ कमेंट में पोस्ट करना। ओके, और चैनल को सब्सक्राइब करो, जितना हो सकता है इसे शेयर करो। ओके, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। बाय बाय। Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Over the horizon, over the horizon.